एक छोटे से गांव में लोग खुशहाल जीवन जी रहे थे। वहां एक दयालु राजा भी रहता था जो रोज प्रजा की मदद करता था। एक दिन अचानक आसमान से सोने के सिक्के गिरने लगे। गांव वाले खुश होकर दौड़ पड़े। कोई टोकरी लाया, कोई कपड़े में सिक्के भरने लगा। राजा ने सबको चेताया, सावधान रहो, यह वरदान भी परीक्षा हो सकता है। लेकिन कुछ लोग लालच में दौड़ते रहे। तभी तेज आंधी और ओले आने लगे। जो लोग राजा की बात मानकर घर चले गए वे सुरक्षित रहे और बाकी लोग घायल हो गए।